हेलो दोस्तों, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट दिखाएंगे आपको। ठीक है, तो देखिए ये लैपटॉप का चार्जर है। ठीक है, 3 पिन प्लग है। ये जो लैपटॉप का चार्जर है, ठीक है, तो इसको लगाते हैं 3 पिन 5 पिन सॉकेट में। देखिए तो देखिए एक हिसिंग साउंड आ रहा है। ये देखिए एक हिसिंग साउंड आ रहा है। ठीक है, हिसिंग साउंड आ रहा है, फिर बंद भी हो गया। ठीक है, अब देखिए अब मोबाइल का चार्जर को लगाते हैं। देखिए कोई हिसिंग साउंड नहीं आ रहा है, कोई हिसिंग साउंड नहीं आ रहा है। तो ऐसा क्यों, कमेंट में बताइए।